हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल फ्लॉप एक्सप्लोरर में। काफ़ी दिनों बाद फिर से वापस आ गए हैं हम। थोड़े फैमिली फंक्शन में बिज़ी थे। आज फिर से स्कूटर पेंट जॉब के लिए लेके जा रहे हैं स्कूटर को। पहले आपने वीडियो में देख चुके हैं हमने क्या क्या सामान इसका परचेज़ किया था। अब सारा ये रिस्टोर हो जाएगा, उसके बाद आपको दिखाएंगे और बीच बीच में भी दिखाते रहेंगे जो जो काम इसका होता रहेगा। आप वीडियो देखते रहिए। और भी 2-4 वीडियो हमने बना ली हैं, जल्दी आएंगी वो वीडियो भी। आप देख सकते हैं ये बस ऐसे ही बस कवर करके खड़ा दिया था इसको, आज निकाल रहे हैं। आप देख सकते हैं डस्ट वगैरह इस पर क्या कंडीशन है इसकी। देखिए यहाँ पे बिल्ली भी रहने लग गई है इसके पास। तो आप इसको आज इसे खोलेंगे, थोड़ा घर पे खोल लेंगे। जो चीज़ नहीं खुलेगी इसकी वो मैकेनिक के पास खुलवा के आज इसे पेंट के लिए लेके जाएंगे। बाकी आप वीडियो में देखते रहिए हम इसका क्या क्या काम कहाँ कहाँ से और कितने कितने रुपीस में करवाते हैं। हाँ जी दोस्तों, अब इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखते हैं स्टार्ट होता है कि नहीं। इतने दिनों से खड़ा है ये, आपको पता है। जैसे कि इंजन वर्क हमने सारा कंप्लीट करवा दिया था। अब देखते हैं स्टार्ट होता है कि नहीं होता ये। दोस्तों स्टार्ट हो चुका है। इतने दिनों के बाद खड़ने के बाद भी ये स्टार्ट हो गया है। हाँ जी दोस्तों, देख सकते हैं सब फ्यूल टैंक वगैरह सब खोल दिया इसका। देख सकते हैं इंजन वगैरह सब खोल चुके हैं। टूल देखो जो जो यूज़ कर रहे हैं हम, इस पर सारा कुछ खोल दिया इसका। बस ये थोड़ा बहुत हैंडल रह गया इसका। इसको खोलने के बाद मतलब टायर खोलना है इसका अगला। उसके बाद देखते हैं जो छोटा मोटा सामान और रह जाएगा वो भी खोल के इसे पेंट के लिए लेके जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारा हमने स्कूटर डिसमेंटल कर दिया है। डिसमेंटल करके हम इसे ले आए हैं वर्कशॉप पे। पेंटर के पास आ गए हैं। पेंटर का नाम आप देख सकते हैं, ये मनी माजरा इंदिरा कॉलोनी में है पेंटर। ये है पेंटर की शॉप, ये है पेंटर। आपने कोई भी वर्क करवाना हो ये है इनका नंबर। ठीक है जी, बहुत मशहूर पेंटर हैं यहाँ के, बहुत अच्छा काम करते हैं। हम यामा भी यहीं पेंट करवा रहे हैं और बजाज सुपर भी यहीं पेंट करवा रहे हैं। बाकी आगे की प्रोसेस आपको दिखाते रहेंगे वीडियो में। फ़िलहाल तो भी यही बताने के लिए आपको दिखा रहे हैं कि हमने कहाँ पे इसे पेंट करवाया। आप देख सकते हैं कल हम खोल रहे थे इसे, पूरा खोल डिसमेंटल करके लेके पहुँच गए हम वर्कशॉप पे। हाँ जी दोस्तों, आपने देख लिया है ये सामान है इसका जो हमने पेंट कराने से पहले रेडी कर लिया था। आप इस पे वीडियो भी पहले आ चुकी है। थोड़ा बहुत हमने सामान अभी लेना है, बैक सीट वगैरह कुछ लेना है, स्टैंड वगैरह। आगे में कई चीज़ें कमी है इसमें, वो आपको हम स्कूटर रिस्टोर जब पूरा वीडियो दिखा देंगे उसमें दिखा देंगे कि क्या क्या सामान हमने एक्स्ट्रा लिया है। हमने इस स्कूटर की वीडियो ये 1.5 महीना पहले बना ली थी। स्कूटर पूरा पेंट हो चुका है। आपको वीडियो हर संडे को मिलेगी इसकी देखने के लिए। ये वीडियो हम डाल रहे हैं। इसके बाद जो भी वीडियो आएगी वो संडे को आएगी। सीरीज़ पूरी आएगी इस पर। 5 वीडियो होंगी स्कूटर पे, पूरी रजिस्ट्रेशन की वीडियो होंगी। उसके बाद यामा की वीडियो भी आएंगी। यामा भी हमने रिस्टोर करवाया। और यामा के बाद एक और प्रोजेक्ट हम लेके आए हैं, वो भी आपको पसंद आएगा, उसे भी हम रिस्टोर कर रहे हैं।
अच्छी वीडियो आएंगी। अब आपको देखने के लिए बहुत बढ़िया वीडियो मिलेंगी। सारी सीरीज़ को एंजॉय करें, आप देखें। हम अब ये बाइक वगैरह का भी काम करते हैं, स्कूटर मॉडिफाई या बाइक वगैरह मॉडिफाई। कुछ भी आपने पूछना हो, जानना हो, उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी इस वीडियो में नए आए हैं, जो भी हमारे सब्सक्राइबर हमारे साथ नए जुड़े हैं, उनके हम अपने चैनल हमारा चैनल क्या है सर, आप ही के चैनल है सबका, चैनल पे हम स्वागत करते हैं। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सॉरी हम बहुत दिनों बाद वीडियो डाल रहे हैं। आपको हम पहले भी बता चुके हैं कि हम फैमिली फंक्शन में बिज़ी थे, इसलिए हम अब वीडियो डाल रहे हैं। थोड़ा ये प्रोजेक्ट भी थोड़ा ना टाइम लेते हैं, जिस प्रोजेक्ट पे हम लगे हुए हैं। अब 3-4 प्रोजेक्ट बड़े बड़े ले लिए हमने, जिस पे हमें थोड़ा टाइम लग रहा है, पर वीडियो अब आती रहेगी। कंटिन्यू रखेंगे हम वीडियो को। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। लाइक सब्सक्राइब करें।